और कभी भी ये मत सोचना कि अल्लाह ने आपको तकालीफ से गुजारा है तो अल्लाह आपको पसंद नहीं करता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जिस इंसान से अल्लाह मोहब्बत करता है उसको आजमाइशों और तकलीफ से गुजारता है। तो आप अपने आप को खुश नसीब समझो कि अल्लाह आपको इन तकालीफ परेशानियों से गुजार रहा है। और बीमार के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इसका मफहूम है कि अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि मेरा बंदा ये जो बीमारी से गुजर रहा है इसकी एक एक सांस पर नेकी लिखो। वो नेकी